शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। जब अल्लाह की मदद आ पहुँची और फ़तह हासिल हो गई और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमने देख लिया कि लोग जोक दर जोक अल्लाह के दीन में दाखिल हो रहे हैं, तो अपने परवरदिगार की तारीफ़ के साथ तस्बीह करो और इससे मग़फ़रत मांगो, बेशक वो बड़ा माफ़ करने वाला है।